अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम करता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल डॉग में। ये एक फ़ीमेल मेरे पास आई हुई है बोर्डिंग के लिए, बहुत शोर करती है और इसकी वजह से मैं सोच रहा हूँ कि बोर्डिंग वाला काम ख़त्म ही कर दूँ और बस चाचू इसके पास ही खड़े हो जाए ताकि ये शोर ना करे। इसका टाइटल आप देख के समझ गए होंगे कि वीडियो किस टॉपिक के ऊपर है और वीडियो बनाने का मकसद क्या है। फ्रेंड, आपके सामने ये मेरा एक रॉटवाइलर है जो भी कुछ दिन पहले मैंने एक फ्रेंड से लिया था और इसकी हेल्थ वगैरह आप देख रहे हैं कि कितना वीक है, इसको आप देख लें। और आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि अगर आपके पास इस तरह का जानवर आ जाता है कि जो बहुत ज़्यादा वीक है और खाने पीने में भी बहुत ज़्यादा यानी तगड़ा कह लें, तेज़ कह लें, खाता पीता भी ठीक है, लेकिन वो हेल्थ अपनी ग्रो नहीं कर रहा, यानी कि उस पर आप इस तरह कह लें कि उस पर मसल नहीं आ रहा, तो इसको आप देख लें। आज इसको मैंने डिवॉर्म कर दिया है, तो आप लोगों को दिखाने का मकसद ये है। अभी इसकी हेल्थ आप देख लें, ये वीक है बहुत और ये खाता भी ठीक है, लेकिन ये जान नहीं पकड़ रहा, वीक ही नज़र आता है। तो अभी इसकी मैंने थोड़ी देर पहले डिवॉर्म इसको कर दिया है और उम्मीद है कि डिवॉर्मिंग से इसका काफ़ी हद तक मसला हल हो जाएगा। और जो नेक्स्ट वीक या उससे अगले वीक मैं वीडियो लगाऊंगा इसकी, वो प्रॉपर अभी जिस तरह आपके सामने है तो उसमें आप फ़र्क देख लीजिएगा। साथ इस वीडियो का भी लिंक दे दूंगा कि ताकि आप लोगों को इसमें फ़र्क पता लग सके कि यार इसने क्या किया है। और डाइट वगैरह भी जो इसको मैं दूंगा वो भी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा। और दूसरी बात ये, हाँ, कल जो मैंने वीडियो लगाई थी पपीज़ के हवाले से काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया और एक गिला मैं ज़रूर करूँगा आप लोगों से, क्योंकि पहले मैंने वीडियो लगाई थी उसमें मैंने प्राइस मेंशन नहीं की थी पपीज़ की। कल जो वीडियो लगाई है उसमें मैंने प्राइस भी मेंशन की है और अपनी तरफ से जो डिटेल दे सकता था मैंने सारी डिटेल दी है। और अक्सर दोस्त उसी वीडियो के वाले से मेरे साथ कांटेक्ट करते हैं तो मेरे से फिर भी प्राइस का पूछते हैं, हालांकि वो मुझे ये रेफरेंस देते भी हैं कि यूट्यूब पे आपकी वीडियो मैंने देखी है और वीडियो देख के मैं आपको कॉल कर रहा हूँ, लेकिन वो फिर भी प्राइस का पूछते हैं। तो प्राइस इस वीडियो में मैंने बता दी है। जिन फ्रेंड्स को अभी भी नहीं पता, उस वीडियो का भी लिंक मैं नीचे दे देता हूँ, आप लोग वो वीडियो भी देख लें। और उसके अलावा शोज़ वगैरह की वीडियो भी, जो मैंने शो थोड़ा बहुत कवर किया था लाहौर का, उसकी भी मैं वीडियो का लिंक दे देता हूँ, वो भी आप लोग देख लें। उसमें भी काफ़ी खूबसूरत जानवर थे। और फ्रेंड्स, इसके साथ साथ मैं बताता चलूँ कि जो वीडियो मैं पेट्स की आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ एज अ पेट लवर, जिस तरह की मेरी फीलिंग्स हैं, अगर मुझे कोई भी अच्छी चीज़ नज़र आएगी, कोई भी अच्छा जानवर नज़र आएगा तो उसको मैं खड़ा होकर ज़रूर देखूँगा, क्योंकि पेट लवर की नेचर में ये चीज़ होती है कि अच्छी चीज़ वो जहाँ भी देखते हैं उसको ज़रूर देखते हैं। तो जो मैं वीडियोस लगाता हूँ शो पे बोलता वगैरह नहीं हुआ, सिर्फ म्यूज़िक के साथ लगाता हूँ, तो वो वीडियो शेयर करने का आप लोगों के साथ मकसद यही है। जो भी मेरे पेट लवर दोस्त हैं जिनके पास टाइम नहीं होता, वो ये वीडियो देख लें, उन जानवरों को देख लें, तो ये कि उनको सुकून मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह मेरे चैनल को सपोर्ट करते रहिए, मेरी वीडियोस को लाइक करते रहिए। आप में से कुछ दोस्त हैं जो इस मुल्क में भी है और बाहर के मुल्क में भी हैं, वो स्पेशल कॉल करते हैं कि यार आपकी वीडियोस बहुत अच्छी होती हैं, बहुत कुछ हमें सीखने के लिए मिलता है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह मेरे चैनल को आप लाइक करते रहें, वीडियोस को लाइक करते रहें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ जो मैं वीडियो बनाऊँ उसमें जो न्यू पेट लवर है उनके लिए इन्फॉर्मेशन हो। अब मेरी पुरानी वीडियोस भी जाके देख लें, कुछ अर्सा पहले मैंने बनाई थी, बीच में मैंने फिर गैप छोड़ दिया। वो इसी वजह से छोड़ दिया कि यार इन्फॉर्मेशन की वीडियो जो है बहुत कम लोग देख रहे थे और अब मुझे रिस्पांस अच्छा आ रहा है कि यार आप इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाएं, आपकी वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलती है। तो फिर दोबारा से अभी कुछ अर्सा पहले ही मैंने दोबारा अपना जो चैनल है वो वापस चलाना शुरू कर दिया, यानी वापस वीडियो बनाना शुरू कर दी। और आज की वीडियो भी ये इन्फॉर्मेशन के हवाले से ही है कि जिन दोस्तों के पास डॉग्स हैं, पपी है, बड़ा है, कोई भी ब्रीड है, वो अगर हेल्थ, अब इसकी आप देख लें ये बिल्कुल स्लिम एंड स्मार्ट हुआ हुआ है। इसकी वीडियो इसीलिए मैं पहले बना रहा हूँ कि बाद में भी जो मैं वीडियो बनाऊँगा उसका और इसका कंपैरिजन आप लोग कर लीजिएगा कि कितनी ये हेल्थ जो है ये करता है, अपनी ग्रो करता है हेल्थ को। और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर, कमेंट लाजमी किया करिए फ्रेंड्स, क्योंकि मैं कमेंट्स आप लोगों के लाजमी देखता हूँ। कुछ अच्छे कमेंट्स भी होते हैं और कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी होते हैं। कुछ लोग
गालियाँ दे रहे होते हैं, लेकिन देखें अगर आप गाली देंगे किसी को भी, लाजमी नहीं कि मुझे दे रहे हैं, क्योंकि बाज़ कमेंट्स इस तरह के होते हैं, उनके कमेंट्स में जाके रिप्लाई करना और उस बंदे को गालियाँ देना ये अच्छी बात नहीं। अगर आप गालियाँ देंगे तो आपकी तरबियत का जो है वहीं से पता लग जाएगा। गालियाँ हर बंदा दे सकता है, ये नहीं है कि दूसरे बंदे को आती नहीं है, लेकिन कोशिश किया करिए कि मेरी पोस्ट पे इस तरह के कमेंट्स ना कीजिए करें और अपने राय का इज़हार ज़रूर कीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।